हे गाइस, माय नेम इज़ कमल और मैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल बाबा टेक में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आजकल व्हाट्सअप का यूज़ सभी करते हैं, पर कई बार ऐसा होता है कि कोई हमारा दोस्त हमें व्हाट्सअप में एक ऐसी पिक सेंड कर देता है जिसमें लिखा होता है कि भाई तेरी पिक गूगल में आ रही है, तेरी पिक गूगल में किसने डाली। तो दोस्तों, हम भी सोचते हैं यार कहीं हमारी पिक तो नहीं है। तो जैसे ही हम उस पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने मंकी की फ़ोटो खुल जाती है। तो दोस्तों, कुल मिला के सब गुड़ गोबर हो जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी को ऐसे ही पिक बनाना सिखाऊंगा और ऐसे ही पिक बना के अपने व्हाट्सएप दोस्तों को कैसे भेजना है ये भी बताऊंगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखते रहिए और मैं वीडियो को शुरू करता हूं। और ऐसे पिक बनाने के लिए हमें एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है इमेज प्राइवी चेंजर। ठीक है, ये उसका नाम है और इसे हम गूगल में जाके डाउनलोड कर लेते हैं। तो हम इसका नाम सर्च कर लेते हैं, इमेज प्रीव्यू चेंजर। देख सकते हो दोस्तों, फर्स्ट में आ चुकी है। और जैसे हम इसके में क्लिक करते हैं तो हमारे सामने ऐसा इंटरफेस खुलता है। इसे मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है, इसलिए मैं दोबारा इसे डाउनलोड नहीं करूँगा। तो अगर आप भी ऐसी इमेज बनाना चाहते हो और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना चाहते हो तो आप इसे प्ले स्टोर में जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों, हम इसे सीधे ओपन कर लेते हैं। और जैसे हम इसे ओपन करते हैं तो हमारे सामने खुलता है ऐसा इंटरफेस और हमारे सामने दो ऑप्शन खुल जाते हैं, जिसमें फर्स्ट वाला ऑप्शन है ओरिजिनल इमेज और दूसरा ऑप्शन है प्रीव्यू इमेज। तो दोस्तों, हमने क्या करना है, ओरिजिनल इमेज में वो वाली पिक डालनी है जो हमने बाद में शो करानी है। ठीक है, और प्रीव्यू इमेज में हमने वो वाली पिक डालनी है जो हमें डाउनलोड करने से पहले शो करानी है। तो हम सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं ओरिजिनल इमेज में हम कर लेते हैं ओरिजिनल इमेज में हम कौन सी पिक डालें। हम डाल लेते हैं ओरिजिनल इमेज में ढिंचैक पूजा वाली डाल लेते हैं। और क्योंकि दोस्तों, ओरिजिनल इमेज में हम डाल लेते हैं मंकी की और प्रीव्यू चेंजर में हम डाल लेते हैं ढिंचैक पूजा की। ठीक है, अब हम शेयर व्हाट्सएप में कर लेते हैं। देख सकते हो दोस्तों, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने आपके सभी व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट खुल जाएंगे। तो मेरा दूसरा व्हाट्सएप अकाउंट है, मैं उस पर भेज देता हूँ और अभी आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे काम करता है। तो दोस्तों, हम इसे सीधे भेज देते हैं और ये चले गया है। हम दूसरा अकाउंट खोल लेता हूँ और दूसरा अकाउंट खोलने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये इमेज आपका दोस्त कैसे देखेगा और कैसे काम करेगी ये इमेज। तो मैं अपना व्हाट्सएप खोल लेता हूँ और व्हाट्सएप खोलने के बाद देख सकते हो दोस्तों, मेरे व्हाट्सएप में आ चुकी है ये इमेज। देख सकते हो दोस्तों, दिख रही है ढिंचैक पूजा वाली पिक दिख रही है। और जैसे हम इसे ओपन करेंगे तो हमारे सामने खुल जाएगी मंकी की फ़ोटो। तो दोस्तों, काफ़ी यूज़फुल ट्रिक है ये। इसे करके आप अपने दोस्तों से फ़न कर सकते हो और मस्ती कर सकते हो। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आगे भी टेक से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए।